नमस्कार। ये पतंजलि की ओरोग्री टैबलेट है। ओरोग्री टैबलेट काकड़ा सिंगी जड़ी बूटी से लेकर बनाई हुई है। काकड़ा सिंगी बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। ओरोग्री टैबलेट सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जी, अस्थमा, बार बार छींके आना, बहुत ज़्यादा कफ का बनना या बहुत ज़्यादा खांसी आना, तो इन सभी समस्याओं को दूर करने में बहुत ही फायदेमंद आयुर्वेदिक औषधि है। ओरोग्री टैबलेट श्वास संबंधी समस्याओं के उपचार में मदद करती है और साथ ही फेफड़ों में सूजन या फेफड़ों में सिकुड़न या फेफड़ों में बहुत ज़्यादा कमजोरी हो जाना, सांस लेने में तकलीफ आना, गले में या फेफड़ों में बहुत ज़्यादा कफ का जमना, इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाना, तो इन सभी समस्याओं को दूर करने में ओरोग्री टैबलेट बहुत ही फायदेमंद आयुर्वेदिक औषधि है। ओरोग्री टैबलेट के बहुत सारे फायदे हैं। ओरोग्री टैबलेट इम्यूनिटी को मजबूत करती है, फेफड़ों को मजबूत व ताकतवर बनाती है, सांस लेने में या सांस फूलने की बीमारी को दूर करती है, फेफड़े व गले में जमे हुए कफ को बाहर निकालती है, फेफड़ों की सूजन व श्वास नली की सूजन को दूर करती है, ब्रोंकाइटिस व अस्थमा रोगी में बहुत ही लाभ प्रदान करती है। बार बार सूखी खांसी आना या कफ वाली खांसी आना, तो उसमें भी लाभ प्रदान करती है। बार बार जुकाम लग जाना या ठंड लग जाना या इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाना, एलर्जी, बार बार छींके आना, तो इन सभी समस्याओं को दूर करने में ओरोग्री टैबलेट बहुत ही फायदेमंद है। ओरोग्री टैबलेट इम्यूनिटी को मजबूत करती है और बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याओं में लाभ प्रदान करती है। ओरोग्री टैबलेट 1 से 2 गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद में लेनी है। इसके बहुत ही बढ़िया और शानदार रिजल्ट हैं। ये आपको बार बार सर्दी, खांसी की, जुकाम जैसी समस्याओं से बचाएगी और आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करेगी। धन्यवाद।